आबादी में 50 साल बाद इस तरह की शदीद बारिश हुई। हमारे यहाँ आबी गुजरगाहों पर तजावजात बहुत ज्यादा हैं। सियालकोट के वस्त से गुजरने वाले नाले पर तजावजात हैं। उनके दोनों तरफ फैक्ट्रियाँ हैं। दरियाओं और नालों के किनारे पर तजावजात नहीं होने चाहिए। अगर चाहें तो तजावजात 3 दिन में खत्म कर सकते हैं। शहरी आबादी में तजावजात के खात्मे के लिए सर्वे शुरू कर रहे हैं। वजीर दिफा ने मजीद कहा कि सरकारी जमीन पर पेशावर लोग गैर कानूनी करते हैं। सरकारी जमीनों की लूट मार लगी हुई है। हर कोई कब्जा कर लेता है। बारिशों के बाद तजावजात के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।